अरे शक्तिमान चालू हो गया क्या? अरे तो भैया हमको भी देख रहे शक्तिमान, हमको अंदर आने दीजिए ना। हाँ ठीक है, लेकिन अभिषेक को क्या मत दिया। आए कौन सा अभिषेक का? हमको भी आने कौन है रे? अच्छा तू मैं आओ। अरे भैया हम आ सकते हैं। ये ठीक है जी। भैया हमको भी आने दीजिए। हम भी आ रहे हैं, हट जल्दी। भैया हमको भी ना। नहीं तू नहीं, तू चोर है साला। ऐसा हम तो आ ही सकते हैं भैया। काहे तू रंगदार है का? अरे नहीं भैया, हम चोरी नहीं किए नीचे कभी। टूट जाएगा। आने दीजिए ना। अच्छा आओ उधर से। अरे पता नहीं चलता किधर से जाना है। आने